मैं रोता हूँ वो हसा देता है मैं रूठता हूँ वो मना लेता है नजाने किस मिट्टी का बना है ये पिता जो हर दर्द अपने सीने में चुपा के पूरे परिवार के सामने मुस्कुरा देता है पंगे मैं लेता हूँ, वो बवाल लेते हैं, कुछ भी हो मेरे साथ, वो समाल लेते हैं कि मरे बाप की कोई शिकायत करू भी तो क्या करू जो भी मांगू वक्त से पहले मिल जाता है कि मरे बाप की कोई शिकायत करू भी तो क्या करू जो भी मांगू वक्त से पहले मिल जाता है मैं काला, पीला, गोरा, सावला जैसा भी हूँ, मुझे देखते हैं मेरी मां का चहरा खिल जाता है खुद के सपने हमारी आँखों में देखा करते हैं हमें गाड़ी देकर खुद पैदल गुमा करते हैं और कैसे छोड़ दू उन्हें एक तेरे कहने पे कैसे छोड़ दू उन्हें एक तेरे कहने पे वो पापा है जो मा से भी ज़्यादा महबत किया करता है वो निकल जाता है सुबह कमाने और लौट कर आता है शाम में जब तक खुद पर ना आए बाप की महनत को अुलाद कहां समझती है अपनी महनत की कमाई परिवार पर हस्ते हस्ते लुटा देता है जिहां वो बाप ही है जो मुश्किलों में मुश्क्रा देता है खाली जेप से खुश्या खरीता एक शक्स देखा है खुद को कर्सदार बना कर बच्चों की तकदीर बना ते मैंने बाप को देखा है हाँ वो फटे हुए कपडे तूटी हुई चपल और बड़े हुए बाल दीलों में गमों का सेलाब समेटे अकेले में रोकर मेरे सामने खुशी से मुश्कुरा जब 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 भी ये बदन मेरा हलका सा भी गरम हुआ पापा ने सारे डाक्तरों को घर पे बुला लिया जब जब भी ये बदन मेरा हलका सा भी गरम हुआ पापा ने सारे डाक्तरों को घर पे बुला लिया और गजल का मक्ता कि कोई जन्नत और तलाशु क्या उनका साया ही जन्नत है मैंने तो मा के रूप में ही इश्वर गुपाली कद्र करो उसकी जो तुम्हारे हर निवाले के लिए अपना खून पसीना एक करता है जितना जिन्दगी में एक बाप करता है उतना शायद ही कोई करता है